सबके पास है वो सीरियल आती है छुआ मत देखो इंडक्शन कल का आजा आयुष आयुष नहीं मैं यहाँ पे भी आती हूँ
इसमें तो गीला उसको चूहा मत देखो, इंडक्शन चूहा निकला। आपको दूसरा कढ़ाई निकालना पड़ेगा। पेचकस ले जा। हमको जब कोई याद नहीं है यार। नहीं होगा। सुनो वो निकालो नॉन स्टिक कढ़ाई, चावल इसमें बन जाएगा। नहीं हमारे पास कढ़ाई भी है, दो नॉन स्टिक वाला ही है चावल बनाने वाला, बट इसी में चावल बन जाएगा।
मम्मी मैं तौलिया जितना है कम तुमको नहीं पता उसको जैसा सारा छट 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 बालों पे हो। और जब बाल आए ना तो बाल जो है ना मैं अब दो लपेट लूंगी और जब बालकनी में जाऊंगी जो भी बाल रहेंगे एक्स्ट्रा वो निकाल दो। सब कुछ बाल है तुम्हारा से गया गोरी तो लग रही आधी जितना हो गई तो उसको रख दिया मैंने ऐसे जैसे आपका तुरंत कर वाओ मतलब वो सीरियल में मम्मी लोग आगे एकदम सुंदर बनने लगेंगे। अगर मेरे दोस्त ने कोई देख के फिर बोलने लग गया ना कि नहीं लगाती हूँ मार दूंगी। ब्लॉक नहीं कर सकते हैं तो लोगों को नहीं फेसबुक पे कर सकते हैं यूट्यूब पे ब्लॉग नहीं कर सकते हैं। बस नहा लोगी क्या? अबे मैं किसी से तो लंबी हूँ ना यार। क्रीशा तन्वी हंसिका मेरे सारे दोस्त लंबे लंबे हैं। तन्वी भी यहाँ तक आ गई है। कुछ भैया दीदी को देखा जिसका इतना वो उसने लेकिन अब मैं देख रही हूँ तो अच्छा मेरा अभी होठ फूला हुआ नहीं है। खाना निकाल देते हैं। आज कौन सा दिन है? कल काटे तेरा मन कर रहा है